भारत के वजी आजम नरेंद्र मोदी ने फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू दिया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इंटरव्यू में कहा है कि जो इंडिया है हमारा जो जो मुल्क है is it, it is जो है इज इज इट इट अबाउट टू टेक ऑफ फाइनेंशियल टाइम्स का इंटरव्यू उसका टाइटल भी यही है कि इंडिया इज ऑन द कस्प ऑफ टेक ऑफ इंडिया इज अबाउट टू टेक ऑफ इंडिया जो है वो टेक ऑफ करने लगा है करने वाला है भारत की इकोनॉमी और फॉरेन पॉलिसी और बाकी चीजें इवन एजुकेशन सिस्टम जिस तरह से चल रहा है तो वो इस वक्त आप कह लीजिए कि एशिया की सबसे बड़ी कंट्री बनने जा रहा है yes इससे पहले हम चाइना चाइना का नाम सुनते थे बचपन से अब चाइना को लोग भूल गए नो कंट्री इन द जी सेवन और मे बी इन जी ट्वेंटी चेयरमैनशिप द दोदी डिड इन दिस ईयर पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर गए अमेरिका और वहां पर कॉलर पकड़ के बता दिया गया कि सुनो चाइना से दोस्ती कम रखो बहुत अच्छा बहुत हो गया और इंडिया से ट्रेड शुरू करो पाकिस्तानियों तुम्हारी वाट लगने वाली है मैं बता रहा हूं तुम्हारा आर्मी चीफ गया है तुम्हें बेचने के लिए मेरी राय यह है कि इंडिया विल बिकम अ हिंदू हिंदू स्टेट एंड रिपब्लिक इन द नेक्स्ट फाइव इयर्स इसके पैरल जब हम ये देखते हैं कि हमारे वजीर आजम साहब क्या सोच रहे हैं तो हमारे वजीर आजम साहब का जो मिशन है वो तीन सौ जंगे है हमारे लिए काबिल फखर बात है हमने दुनिया से भीख मांगनी है छोटे से लेकर बड़े लोग भीख मांग रहे हैं सब आप हमारे जो लीडर्स हैं वहाँ से लेके निचले पाकिस्तान बहुत अहम है ये उसका वहन है। नमस्कार मित्रों अपना वड़ा प्रधान नरेंद्र मोदी ये फाइनैंशियल टाइम्स ने एक इंटरव्यू आपयू हतूजे मा मित्रों भारतीय अर्थव्यवस्था विषय बात करता कहुत के हवे भारतीय अर्थतंत्र टेक ऑफ मित्रों भारतीय अर्थव्यवस्था हवे आज स्तर पहुंची गई है अँ भारतीय अर्थव्यवस्था नवी ऊंचाइयों ने स्पर्शवाई रही छे अनेक टूक समय अर्थव्यवस्था विश्व तीज मोती अर्थव्यवस्था बनी जैसे मित्रों आ इंटरव्यू फाइनांशियल टाइम्स महत्वपूर्ण छे कारण के थोड़ा दिवस पहलाज फाइनांशियल टाइम्स एक बहुमोटो इलजाम भारत पर नाखो કે ભારતીય ગુપ્તચર એજન્સીના કેટલાક એજન્ટોએ ખાલિસ્તાનનું સમર્થન કરતા અમેરિકન નાગરિકની હત્યા કરવાનો પ્રયાસ કર્યો હોવાનો મોટો આરોપ મૂકવામાં આવ્યો હતો મિત્રો હવે પાકિસ્તાની મીડિયા ભારતીય ગુપ્તચર એજન્સીની આ પીચ વિશે ઘણી વાતો કરી રહ્યું છે कारण के एक तरफ भारत ना बड़ा प्रधान पोताना देश समझण खूबज देखाई रहा है तो बीजी तरफ पाकिस्तानी सेना अमेरिका सामे कटोरो लईने भीख मांगी रही है तो मित्रों आ अंगे पाकिस्तानी मीडिया की वु प्रतिक्रिया सांभिए भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब का एक इंटरव्यू पब्लिश हुआ है फाइनेंशियल टाइम्स में और फाइनेंशियल टाइम्स में इस इंटरव्यू में उन्होंने बड़ी अहम बातें की हैं कुछ ऐसी बातें की हैं जिससे हमें उनके इंडिया के जो फ्यूचर मिशन है उनका क्या है उसका पता चलता है और इसी के साथ कुछ ऐसे अहम मुद्दे चल रहे हैं जिसके ऊपर पहली मरतबा कहा गया कि मोदी साहब की तरफ से कुछ कहा गया लेकिन मेरा फोकस इसमें उस बात पर होगा कि जो इंडिया की तरक्की की हम बात करते हैं तो फाइनेंशियल टाइम्स में दिए गए इंटरव्यू से यह पता चलता है कि वो इंडिया को कैसे देख रहे हैं और इंडिया आगे कहां जाने वाला है देखिए सबसे पहले तो जो आप देख रहे हैं कि इसका टाइटल फाइनेंशियल टाइम्स का जो इंटरव्यू है उसका टाइटल भी यही है कि इंडिया इज ऑन द कस्प ऑफ टेक ऑफ इंडिया इज अबाउट टू टेक ऑफ इंडिया जो है वो टेक ऑफ करने लगा है करने वाला है और कहां पर टेक ऑफ करने वाला है फिफ्थ लार्जेस्ट इकॉनॉमी तो वो बन गए तो आगे उन्होंने फर्स्ट थ्री लार्जेस्ट में से एक लार्जेस्ट इकोनॉमी बनना है वहां की तरफ ये उड़ान होगी ये टेक ऑफ उस उड़ान के लिए फरने लगा ये बात उन्होंने कही बहुत ही दिलचस्प इंटरव्यू था बहुत आ, ब्लंट इंटरव्यू था बड़ा उन्होंने जो है वो जो बातचीत की है उसमें जब आप पूरा पढ़ते हैं तो खासतौर पर तो उसका पूरा एक उन्होंने नक्शा खेंचा इंटरव्यू करने वालों ने और जो उन्होंने बताया कि जो आ, उनकी रेजिडेंस है वो किस तरह की है वहां के उसके पर जो है कौन सी वॉल पर कौन सा मैप बना हुआ है आ, इंडिया का मैप कैसे बना हुआ है कहाँ पर जो है वो आ, मोर के पंख हैं और कहा पर कौन से फूल खिले हुए लेकिन एक बात उन्होंने कही कि जितना साइलेंट और खामोश वो जगह है उतनी ही शोर के साथ और गूंज के साथ वहां पर रहने वाले शख्स ने इंडिया को आगे पहुंचाया है उनका कहना यह था कि जो इंडिया कमिटमेंट टू बिल्डिंग यूएसडी फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी पोजिशनिंग नेशन एज डेस्टिनेशन फॉर इन्वेस्टमेंट एंड प्रोग्रेस इसमें उन्होंने ये कहा उनसे जब सवाल यह किया गया कि क्या जो इंडिया के ऐसे लोग हैं जो कि सीओ बने हुए हैं दूसरे मुल्कों में जाकर जो है वो बड़ा काम कर रहे हैं तो उनको वापस लाने के लिए इंडिया को एक ऐसी जगह बनाया जा रहा है या उनको वापस लाने की जो है वो उनके लिए जगह बनाई जा रही है उनको वापस लाया जाएगा तो उनका कि नहीं इंडिया को एक ऐसी जगह बनाया जा रहा है या हम बना रहे हैं जहां पर ग्लोबली पूरी दुनिया से कोई भी आकर रहे तो उसको अपना घर समझे और उसको ये लगे कि उसको यहीं पर होना चाहिए और वो वहां पर रह रहा है उन्होंने तो कहा कि ये सिर्फ मुल्क के अंदर की बात नहीं है हम ये चाहते हैं कि पूरी दुनिया दुनिया की एक दुनिया को हम ग्लोब कहते हैं ना तो इस पूरी दुनिया से कहीं पर से भी कोई आकर जो है वो इंडिया में आए हर शख्स ये चाहिए कि वो इंडिया में आए और जब वो आए तो उसे लगे कि ये तो अपना ही घर है ये वही फाइनेंशियल टाइम्स है जिसको अमेरिका ने इंफॉर्मेशन जारी की थी रिगार्डिंग आ, ये जो पन्नों के सिलसिले में सो आई थिंक ये एक आ, इस, इस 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 अखबार को चुनना देर इज़ सम सिग्निफिकेंस और एक चीज़ जो पता चलती है कि हम जितने भी साउथ एशियन ममालिक जो लीडर्स हैं हमारे वो हमेशा पसंद करते हैं कि वेस्टर्न प्रेस उनको इंटरव्यू करे ताकि दुनिया में उसका शोर मचे पाकिस्तान के लीडर भी ऐसे ही कर रहे हैं और इंडिया के लीडर भी ऐसे कर रहे हैं लेकिन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इंटरव्यू में कहा है कि जो इंडिया है हमारा जो मुल्क है इज इज इट अबाउट टू टेक टेक ऑफ ऑफ जिस जहाज नहीं छाट रहा ठीक है सो so वो कह रहे हैं कि टेक ऑफ अच्छे करना है बहुत सारे लोग कहते हैं टेक ऑफ कर रहे हैं बहुत सारे कह रहे हैं कि करने लगा है आ, और आ, लेकिन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है वो कहा जा रहा है कि थर्ड टाइम वजीर आजम आ रहा है जो कि जिसे वो कहते हैं ना एक रियलिटी नज़र आ रही है हमारे सामने ठीक है जी आ, आ, जिसे वो कहते हैं ना कि बहुत सारे जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं वो भी ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जिनकी उम्र 73 इयर्स है वो थर्ड टर्म दोबारा आएंगे और वो अपने बड़े कॉन्फिडेंट हैं इस विक्ट्री में पर्टिकुलरली ये जो इलेक्शन हुए हैं मध्य प्रदेश में छत्तीसगढ़ में एंड uh, राजस्थान में uh, और uh, इस, इन चीजों में नरेंद्र मोदी ये कहते हैं कि पिछले दस सालों के अंदर जो इंडियन अवाम है उनकी जो एस्पिरेशंस हैं गोल्स हैं वो बदल गए हैं ठीक है जनाब uh, मैं समझता हूँ बदले नहीं है बदले गए हैं नरेंद्र मोदी और उनकी पार्टी ने एक खास डायरेक्शन में मुल्क को लेके गया पहले उन्होंने एक जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी इंडिया की एज ए पार्टी एज ए लीडर उन्होंने फायदा उठाया फिर इकोनॉमिक जो टेकऑफ कर रहा था उसका फायदा उठाया और वो जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक टेक ऑफ का पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एंड इकोनॉमिक टेकऑफ का फायदा उठाते हुए उन्होंने हर चीज़ जो है वो बदलने की अब कोशिश कर रहे हैं प्लान कर रहे हैं आ, आ, और वो कह रहे हैं ठीक है अवाम कहती है ठीक है एज लॉन्ग एज तरक्की हो रही है एज लॉन्ग एज इकोनमी बदल रही है एज लॉन्ग एज हम जो है हम इंटरनेशनली हमारा एक आ, आ, एक्सेप्टेंस है इंडिया की तो ठीक है फिर हम इस बात को मानने को तैयार हैं एक लार्ज सेक्शन ऑफ द सोसाइटी जिस तरह भी नरेंद्र मोदी मुल्क को लेके चलें दैट इज व्हाट वी बिलीव सो आई थिंक इट इज द ट्रस्ट रिस्पेक्ट इनोसेंस इसमें बहुत सारे फैक्टर्स आ जाते हैं जो कि वो समझते हैं कि बीजेपी और नरेंद्र मोदी जो है वो हमें लेके जा सकते हैं अपोजिशन को देखें वो परेशान है फॉर एग्जाम्पल ये जो इंडिया अलायंस बना था ठीक है वो परेशान है वो किस चीज की बात कह रहे, है, कह रहे हैं सेफ गार्डिंग डेमोक्रेसी एंड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कह रहा है जी मोदी डेमोक्रेसी को तबाह कर देगा कॉन्स्टिट्यूशन को रोज बदल रहा है ठीक है अभी मैं देख रहा था एक टेलीकॉम एक्ट आया पार्लियामेंट में जिसको अगर कहते हैं अगर वो आ, आ गया तो समझें कि इंडिया जो है इंडिया की गवर्नमेंट जो है वो एक ख़ास किस्म का कंट्रोल होगी रख लेगी और एक वो जो इजरायली पैकेस आई थिंक वो जो एक सॉफ्टवेयर था शायद कुछ इस तरह का ये समझें वही चीज़ जो है वो इंडिया करने जा रहा है और वो ये भी डर रहे हैं कि अगर नरेंद्र मोदी तीसरी दफा आ गया तो ये वो जो सेकुलर वैल्यूज हैं Uh, उनको भी uh, लेके चले जाएंगे और इंडिया विल बिकम अ हिंदू रिपब्लिक मेरी जाति राय ये है कि इंडिया विल अ हिंदू स्टेट एंड हिंदू रिपब्लिक इन द नेक्स्ट फाइव इयर्स और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस डायरेक्शन में जा रहे हैं अगर पांचवी तीसरी दफा पंद्रह साल इस पार्टी को मिले देखें पहले पांच साल उनको सेटल होने में लग गए अगले पांच साल उन्होंने एक, एक, एक जिसे कहते हैं ना कश्मीर का मसला वो खुद समझते हमने हल कर दिया कश्मीर का मसला हमने हल कर दिया दिस इज वॉट इंडिया थिंग्स